So you put garlic and ginger paste. I put garlic in it. Correct. You're right. बहुत जल्दी जल्दी सीख रही हो. Very good. बताओ ये क्या है? आप बताइए आप बना रहे हैं खाना, हम थोड़ी बना रहे हैं। ये है और थोड़ा सा भूसा डाला है. धनिया का भूसा।